यमुनानगर में सुबह सुबह मौसम ने करवट ले ली है और ज़ोरदार बारिश के साथ दिन की शुरुआत हुई। हालांकि दो तीन दिन तक बादल छाए रहे, लेकिन आज रविवार के दिन ज़ोरदार बारिश के साथ दिन की शुरुआत हुई। मौसम विभाग के मुताबिक बारिश का येलो अलर्ट जारी किया गया था। हरियाणा के कई अन्य हिस्सों में भी आज मूसलाधार बारिश हो रही है। मौसम विभाग ने 21 अगस्त तक बारिश का पूर्वानुमान जारी किया है। कुछ जिलों में येलो अलर्ट भी जारी किया गया है। वर्षा से तापमान में गिरावट और पर्यावरण साफ होने की उम्मीद है। आज से 19 अगस्त के बीच ज़्यादातर क्षेत्रों में गरज के साथ बारिश हो सकती है। मूसलाधार बारिश के बीच दिन में ही अंधेरा छा गया है। आसमान में काले बादल छाए हैं और मूसलाधार बारिश लगातार जारी है।